नमस्कार दोस्तों, बाबा जी के देसी नुस्खे चैनल में आप सभी का स्वागत है। हाँ दोस्तों, जिन्होंने हमारा चैनल बाबा जी के देसी नुस्खे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, कृपया वह सब्सक्राइब कर लें। आज मैं आप सभी के लिए वातावरण के बदलाव के कारण बार बार उत्पन्न होने वाले सर्दी खांसी जुकाम का एक बहुत ही बढ़िया देसी नुस्खा लेकर हाजिर हूँ। इस नुस्खे को तैयार किया है बैद्यनाथ कंपनी, डाबर कंपनी, न्यू शर्मा कंपनी और भी काफ़ी कंपनियाँ इस दवा को, देसी दवा को तैयार करती हैं। अगर आप इसका प्रयोग करेंगे तो आपको धुएं से होने वाली एलर्जी और खांसी से सांस फूलने की जो आपको प्रॉब्लम होती है उसमें भी ये आपकी रक्षा करेगा। और इसके अलावा अगर आपको बार बार छींकें आती रहती हैं और आपका सांस फूलने लगता है, इसमें भी आपकी ये जो देसी दवा है ये आपकी मदद करेगी। मौसम के बदलाव के कारण जो सर्दी और जुकाम हो जाता है उसको ये दवा बिल्कुल ठीक कर दे, क्योंकि इस दवा को काफ़ी जड़ी बूटियों से तैयार किया गया है। इस दवा का नाम है सीतोपलादी चूर्ण, सीतोपलादी चूर्ण। और इसकी टैबलेट भी आती है, इसकी बट्टी भी आती हैं। अगर आपने ये चूर्ण लेना है तो आप इसका 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को सेवन करें, हल्के गुनगुने पानी से। थोड़ा सा हल्का सा पानी गर्म कर लें, उसके साथ इसका सेवन करें सुबह और शाम। और अगर आपने इसी सीतोपलादी की टैबलेट लेनी है तो 2 गोली सुबह और 2 गोली शाम को आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको भी आपने गुनगुने पानी से, थोड़े से गर्म पानी से ही आपने सेवन करना है। कुछ दिन लेने से ही ये आपकी सर्दी और जुकाम को और जो आपकी सांस फूलती है उसको बिल्कुल ठीक कर देगी। और इस देसी दवा का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये आपको हर पंसारी की दुकान से बड़े आराम से प्राप्त हो जाएगी। हाँ दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और घंटी का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर नई अपडेट आपको सबसे पहले मिल पाए। हाँ दोस्तों, फिर मिलते हैं बाबा जी के देसी नुस्खे की एक और अपडेट के साथ। तब तक स्वस्थ रहें और सुंदर रहें।